हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी नई वीडियो में। आज हम अपने कंप्यूटर में नई एसएसडी, नई हार्ड डिस्क और नई सैमसंग की रैम इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम आपको अनबॉक्सिंग दिखाएंगे, फिर इंस्टॉल करके दिखाएंगे। गाइस, ये हमारी कंसिस्टेंट की एसएसडी है, 256 GB की 2.5 इंच साटा एसएसडी है। इसकी वारंटी 5 ईयर्स की है और इसका जो प्राइस हमें जो पड़ा था वो नियरली 1200 के आसपास पड़ा था। गाइस, ये हमारे पास कंसिस्टेंट की हार्ड डिस्क ड्राइव है जो कि 500 GB साटा हार्ड डिस्क है। ये 3.5 इंच इंटरनल हार्ड डिस्क है। इसकी जो वारंटी है ये 2 साल की है और इसका जो प्राइस है वो नियरली 900 के आसपास है। गाइस, ये हमारे पास DDR3 रैम है सैमसंग कंपनी की, जो कि 8 GB की है। इसकी वारंटी लाइफ टाइम है और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की रैम है। इसका जो प्राइस है वो नियरली 600 रुपीज़ है। गाइज, आफ्टर अनबॉक्सिंग ऑफ एसएसडी, रैम, हार्ड डिस्क, अब हम आपको इंस्टॉल करके दिखाते हैं कि ये किस प्रकार से हमें कंप्यूटर के मदरबोर्ड में इंस्टॉल करना है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।